हेलो दोस्तों, हमारे चैनल आयुर्वेदिक टिप्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको कफ की समस्या के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताना चाहूँगा। बताने से पहले दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि यदि आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं हम उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, इस प्रयोग से फेफड़ों में जमा हुआ सारा कफ कुछ ही दिनों के अंदर अंदर बाहर निकल जाएगा। नियमित रूप से सेवन करने से दोस्तों लाभ अवश्य होगा। तो इसमें करना क्या है दोस्तों आपको? दोस्तों, सत्यानाशी जिस पर फूल आ चुके हों परंतु अभी फल ना लगे हों, तो उसकी जड़ की छाल को निकालकर आप उसे छाया में सुखा लें। इसके बाद दोस्तों इस छाल को आप कूट कर इसकी 20 ग्राम की मात्रा ले लें और फिर इसमें आप पिपली 10 ग्राम और काली मिर्च 6 ग्राम इसके साथ मिला लीजिए। दोस्तों, अब इन तीनों को आप बारीक पीसकर लहसुन के रस में 12 घंटे तक खरल करके इसकी काली मिर्च के समान के आकार की छोटी छोटी गोलियां बना लें और 2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को गर्म पानी के साथ आप इसका सेवन करें। इसके अलावा दोस्तों एक एक गोली मुंह में रखकर दिन में कम से कम 5 से 7 गोली आप चूसा करें। इसके सेवन से दोस्तों मैं विश्वास दिलाता हूं कि फेफड़ों में से जमा हुआ कफ बहुत ही जल्द बाहर निकल जाएगा और खांसी और सांस लेने में बहुत लाभ होगा। इसके साथ ही दोस्तों यदि हो सके, जब तक आप ठीक ना हो तो गेहूं और मूंग की दाल से बना हुआ जो आटा है उसकी रोटी बनाकर आप इसका सेवन करें, तो आपको लाभ ज़्यादा से ज़्यादा होगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगती है आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू।